खांसी होगी यार था के बैठ के अरे यार काय बताऊं कर करो दिगड़म अब बरसात में भीग बोलो तो यार इंसान आ गए जगह सारी खांसियां भगवान के भी होती होली खांसी अरे भगवान खुदा के घटे खांसी वजह यार तो इंसान नहीं मिले थे खांसी वजह अरे भगवान के भी होती होली कौन होगे नहीं रे बाग क्या खांसी वजह यार क्या रुको जरा बाग तो सुने उन्होंने होगा ना कहीं खुदा ने खास्ता खुदा कभी खास्ता नहीं हाँ यार बात तो सही है तो इंसान की वजह